उर्दू टीचर के मज्जा सामीन अस्सलाम अलैकुम एक औरत छलंग लगाकर बस में सवार हुई और एक मर्द के बराबर नशस्त पर बैठ गई उसके पर्स ने साथ बैठे मर्द को चोट पहुंचाई। मर्द खामोश रहा उस मर्द को खामोश देखकर औरत ने सवाल किया कि तुम मेरे पर्स से चोट पहुंचने के बावजूद खामोश क्यों रहे मर्द मुस्कुराया और गोया हुआ एक मामूली सी चीज के लिए मुझे बरहम होने की कोई जरूरत नहीं थी जबकि हमारा एक दूसरे के साथ सफर निहायत मुख्तर है क्योंकि मैं अगले स्टॉप पर उतरने वाला हूँ इस जवाब ने औरत को बेचैन कर दिया उसने उस मर्द से माफी तलब की और जो अल्फाज सोचे वो सुनहरी हरूफ में लिखने के लायक हैं। हम में से हर शख्स को ये सोचना चाहिए कि दुनिया में हमारा वक्त बहुत मुख्तसर है इस मुख्तसर वक्त को बेजा बेहसु हसद का दूरत और दीगर रंजिशों से तारीख नहीं करना चाहिए और ये खराब रवैये वक्त और तोानाई की बर्बादी का सबब होते हैं क्या किसी ने आपकी दिल शिकनी की है पुरसकून रही है सफर बहुत मुख्तसर है क्या किसी ने आपको धोखा दिया है जलील किया है रिलैक्स रहें दबाव का शिकार ना हो सफर बहुत मुख्तसर है क्या किसी ने आप पर नापसंदीदा तबसरा किया है पुरसकून रही है नज़रअंदाज और माफ कीजिए उनको अपनी दुआ में याद रखें और बग़ैर सिला के उनसे मोहब्बत करें सफर बहुत मुख्तसर है हर वो तकलीफ जो किसी दूसरे से आपको मिली दर हकीकत वो उस वक्त ही तकलीफ बनती है जब आप उसके बारे में सोचते हैं याद रखिए है। हमारे एक दूसरे के साथ सफर बहुत मुख्तसर है कोई इस सफर की तवालत से वाकिफ नहीं कल किसी ने नहीं देखा कोई नहीं जानता कि वो अपने स्टाफ पर कब पहुँच जाएगा हमारा सफर बहुत मुख्तर है आइए अपने खानदान और दोस्तों की तारीफ करें उनसे हंसी मजाक करें उनका एहतराम करें मोहब्बत करने वाले और दरगुजर करने वाले बने क्योंकि सफर बहुत मुख्तसर है मुस्कुराहट बांटे अपना सफर इतनी ही खूबसूरती से इख्तियार करें जैसा आप उसको खूबसूरत देखना चाहते हैं क्योंकि हमारा सफर बहुत मुख्तसर है